मुंबई के क्षेत्र में ठाणे डिस्ट्रिक्ट में डोम एक कंडिशन है, त्याला 3-3 ओलं मारतात आणि भाड्याने पाणी देतात। इस वक्त हम लोग मुंबई के बांद्रा ईस्ट में हैं। स्कूल के छात्रों के लिए फाइट बैक एसोसिएशन ने तो पहल की है, लेकिन सरकारी अधिकारी कब पहल करेंगे? उसकी तकलीफ होती, सांस लेने को नहीं होता। आवाज आपकी। नमस्कार, मैं हूं प्रेमलता मौर्य। स्वागत है आपका आवाज़ आपकी में। इस समय हम खड़े हैं बांद्रा के नौपाड़ा इलाके में, जहां पर हम लोगों की समस्याओं से आपको रूबरू कराना चाहते हैं। कैमरामैन वैभव से हम अनुरोध करेंगे कि एक बार वो कैमरा घुमाकर यहां पर लोगों को दिखाएं कि किस तरीके से यहां की जनता जो है परेशान है। जिस तरीके से कहा जाता है कि एक कॉरपोरेटर का काम होता है, वो सड़कें हो या वहाँ की गंदगी हो या यहाँ की बीमारियाँ हो या अन्य सभी चीज़ें हो, उस पर ध्यान दे। लेकिन यहाँ पर ना तो पानी समय पर आ रहा है, ना गंदगियों को साफ किया जा रहा है और ना ही लोगों की समस्याओं को सुलझाने के लिए यहाँ पर नगर सेविका जो है यहाँ की आ रही हैं। हम यहाँ पर जो लगातार यहाँ पर कार्य कर रहे हैं, लोगों की समस्याओं से उन्हें रूबरू कराकर जो है जनता तक पहुँचाते हैं या जनता की समस्याओं को जो है सरकार तक ले जाने की कोशिश करते हैं। आदिल जी से हम बात करेंगे किस तरीके से वो लोगों तक पहुँच रहे हैं और उनकी समस्याओं को सुलझाने के लिए जो यहाँ की नगर सेविका हैं उनसे अनुरोध करते हैं क्या क्या चीज़ें जो हैं वो अब तक यहाँ पर उन्होंने देखी है और नगर सेविका किस तरीके से यहाँ पर ध्यान दे रही हैं। आपसे जानेंगे कि जो प्रीतमा सावंत है यहाँ की नगर सेविका, वो कितने समय से यहाँ पर लोगों के बीच में नहीं आई हैं और क्या क्या जो समस्याएं हैं यहाँ पर लोगों को देखनी पड़ रही है। मेरा ये बोलना है कि यहाँ पे जो अभी सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो मेडिकल का प्रॉब्लम है। यहाँ डेंगू और मलेरिया के केसेस बढ़ते जा रहे हैं, कितने का डेथ भी हो गया है यहाँ पर बहराम और नौपाड़ा में। तो हमारी जो डॉक्टर प्रीतमा सावंत है, उनको एक सर्वे करना चाहिए था कि यहाँ पे कितने लोग इफेक्टेड है। फॉगिंग के लिए हम लोग खुद कंप्लेन करे हैं, उसके बाद यहाँ पे फॉगिंग स्टार्ट हुई है। तो ये बहुत दुख की बात है कि हमारी नगर सेविका का इतना कोऑपरेशन नहीं था जितना हम उनसे चाहते हैं। और बहराम और नौपाड़ा अभी एक ही वार्ड हो गया, वार्ड 96। बहराम में भी यही प्रॉब्लम है कि वो नगर सेविका वहाँ की स्थानिक नगर सेविका नहीं है, वो कहीं और रहती है और बहराम पे उन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट करा है। सेम यहाँ पे भी है कि ये नगर सेविका यहाँ की नहीं है और वो कोई और जगह रहती है और कंटेस्ट यहाँ से करा हुआ है। तो ये प्रॉब्लम आएगी अगर स्थानिक नगर सेवक यहाँ का नहीं हुआ अगली बार, तो ये प्रॉब्लम आएगी कि लोगों को भूल जाते हैं एक बार इलेक्शन लड़ने के बाद। इलेक्शन जब नज़दीक आता है तो आरोप और प्रति आरोप का जो दौर होता है वो शुरू हो जाता है। लेकिन यहाँ पर कुछ और लोग भी हैं, हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्या क्या जो यहाँ प्रॉब्लम्स है या नगर सेविका की अगर हम बात करें वो किस तरीके से यहाँ पर लोगों के बीच पहुँच रही हैं, क्या कहना चाहते हैं, क्या क्या समस्याएँ हैं और किस तरीके से नगर सेविका काम कर रही हैं यहाँ पर। मैडम जी, पहले तो सबसे पहले आपका धन्यवाद कि कम से कम हमारी आवाज़ उठाने के लिए आप लोग उठे। दूसरी बात, आपने कहा डॉक्टर प्रीतमा सावंत के बारे में। मैडम ने काम तो करी है, कुछ हद तक काम करी है, मगर डेंगू मलेरिया जो चल रहा मसला, इसमें मैडम ने हमारी हेल्प नहीं करी। जबकि वो खुद डॉक्टर थी, उसके बाद भी हमारे एरिया में 120 डेंगू के मरीज़ निकले और उसमें से कुछ लोगों का डेथ भी हुआ। तो मेरी मैडम से अब तो क्या बोल के भी फ़ायदा नहीं है, अभी 15 दिन में तो आचार संहिता लग जाएगी। तो ये हमको थोड़ा दुख हुआ कि इनको कितने मार्जिन से जिताया हम लोगों ने, मगर हमारे एरिया में गटर और पानी का जो मसला जो एक मुद्दा बन के रह गया है, बस मुद्दा ही रह गया हो। तो काम तो हुआ है, जैसा बोलते हैं ना, रोटी के ऊपर दाल तो लगी हुई है, मगर बिरयानी के टाइप में खाना नहीं मिला है हम लोगों को। बस ये हमारा दुख है कि काम हुआ है लेकिन पूरा नहीं हुआ है। बस ये हमसे यही कहना चाहूँ। जिस तरीके से अगर कहा जाए कि लीता पोती की जिस तरीके से काम चल रहा है वो किया गया है, लेकिन डीप में अगर जाके बात कही जाए जिस तरीके की यहाँ की पानी की या गंदगी की समस्या है वो सॉल्व नहीं की गई है। नहीं की, वो अभी तक सॉल्व नहीं हुआ, जबकि यहाँ के लोगों ने काफ़ी मेहनत किया पानी और गटर के ऊपर, मगर ऊपर से प्रेशर आता है, फिर हम लोगों को चुप बैठना पड़ता है। अभी भी आप कैमरा अगर घुमाओगे तो कहीं ना कहीं पानी निकलता हुआ नजर आएगा, गंदा पानी, जिसमें से हमारे मासूम बच्चे स्कूल के लिए भी उसी पे से जाते हैं और सुबह नमाज के लिए भी लोग उसी पे से जाते हैं। और फिर जब पानी पीने के लिए आता है, इसके पहले भी एक बाइट आया था, तो पानी जो हम लोगों के घरों में आ रहा है इतना गंदा आता है कि वो पानी पीने पे मजबूर होना पड़ रहा है हम लोगों को, जिसके कारण लोग बीमार पड़ रहे हैं। मैंने खुद ने कई कंप्लेंट किया हूँ, अभी तक कि उसका कोई एक्शन भी नहीं और रिएक्शन भी नहीं हुआ। तो मेरी रिक्वेस्ट है आपके चैनल के माध्यम से कि कम से कम हम लोगों को पीने का पानी जो साफ़ सुथरा दिया जाए, क्योंकि हम लोग एक मुस्लिम कौम से धर्म से ताल्लुक़ रखते हैं।
तो अगर हमारा वजू गुसूल सही नहीं है तो हमारी दुआ भी कबूल नहीं होगी। तो मैं ये आपके माध्यम से चैनल को ये करता हूँ, और मैं तो चाहता हूँ कि एक चैलेंज करना चाहता हूँ कि अगर हमारा मसला हल नहीं होता है तो इलेक्शन तो दरकिनार रहेगा, हम लोग इसके लिए अलग मुहिम छेड़ेंगे और अलग लड़ाई लड़ेंगे। बिल्कुल है। यहाँ पर लोगों ने कहा है कि अगर उनकी समस्याओं का समाधान नहीं किया गया तो वो अलग तरीके से इससे निपटने के लिए तैयार रहेंगे। आपसे जानेंगे किस तरीके की समस्याएं जो हैं इस इलाके में है, या किस तरीके से नगर सेविका अगर काम कर रही हैं या नहीं कर रही हैं। हमारी नगर सेविका साहब ने यहाँ कुछ लोकल रोड का काम भी किया है, कुछ गटरों की सफाई का भी काम किया है, मगर इलेक्शन में आने से पहले उन्होंने कुछ डेवलपमेंट की बातें की थी। जैसे कि वो डॉक्टर है, उन्होंने कहा है कि, और वो 20 साल से उस फील्ड में है कांग्रेस में, उन्होंने कहा था कि हम यहाँ आएंगे तो एक डेवलपमेंट लाएंगे। हमारी ये जो बस्ती है कई सौ साल पुरानी बस्ती है, जबकि पहले जनरेशन बहुत कम हुआ करती थी, लेकिन ये बस्ती उतनी बड़ी थी। अब जनरेशन यहाँ 5 गुना 6 गुना 8 गुना बढ़ती जा रही है, मगर ये बस्ती का लेवल स्टैंडर्ड उतना ही है। तो यहाँ आने के बाद डेवलपमेंट की लोग बात करते हैं, मगर किसी ने डेवलप नहीं किया कि सरकार की कुछ ऐसी स्कीम लाए जो यहाँ हर बंदा मौजूद है उसको खुद का अच्छा घर मिले, अच्छी फैसिलिटीज़ मिले। अच्छा घर मिलने का मतलब है उसको ड्रेनेज का नया लाइन मिले, पानी की नई कनेक्टिविटी मिले। जो यहाँ से बच्चों का एग्जिट है, हमारे यहाँ अगर कोई बीमार हो जाता है तो उसे एम्बुलेंस में ले जाने के लिए इस ब्रिज को चढ़ा के ले जाना पड़ता है, जो कि बीमार की कैपेसिटी नहीं होती है। या तो उसको अपने बदन पे ले जाना होता है, या तो गाड़ी से इतना घुमा के ले जाना पड़ता है कि उसकी जान का जोखिम हो जाता है। तो हमें यहाँ से कोई एक प्रॉपर एग्जिट चाहिए, ना यहाँ से ना उस साइड से। नौपाड़े को कोई एग्जिट नहीं है, प्रॉपर एग्जिट होना चाहिए, डेवलपमेंट होना चाहिए। हमारे जो बच्चे हैं सुबह उतरते हैं स्कूल के लिए तो बच्चों के पैर गंदे पैर उसमें से जाते, पानी में से, कीचड़ में से। स्कूल में से कंप्लेन आती है कि आपके बच्चे बड़े मैसी होते हैं, डर्टी होते हैं, लेकिन उनको नहीं पता कि पेरेंट्स ने नहीं किया है। यहाँ के स्थानीय जो नगर सेवक हैं उन्होंने काम किया है, लेकिन उन्होंने प्रॉपर उसका सोल्यूशन नहीं निकाल के दिया है। जो उनकी कैपेसिटी थी वो कर सकते थे। कांग्रेस एक बहुत बड़ा नाम है, MLA भी उनका 15 साल यहाँ रह के जा चुका है, उसके बाद भी ये मुद्दा कभी सॉर्ट आउट नहीं हुआ। MP उनकी यहाँ 10-12 साल रह चुकी है, यहाँ कोई मुद्दा सॉर्ट आउट नहीं हुआ। हम ऐसा चाहते कि अगर इस बार जो भी नगर सेवक आए जड़ से हमको ये मुद्दा सॉर्ट आउट करके दें, गटर और पानी का। जैसे गटर और पानी की यहाँ पर सबसे बड़ी दिक्कत है, जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं उन्हें स्कूल के लिए यहाँ के गटर के पानी के ऊपर से गुजर के जाना होता है, और भी कई समस्याएं हैं जो हम और लोगों से जानेंगे कि क्या कहना चाहते हैं आप, किस तरीके की समस्याएं आप लोगों को यहाँ पर देखने मिल रही है। मेन समस्या वो है पानी, गंदगी बहुत ज़्यादा है। इस पूरे एरिया में 96 वार्ड, बहराम, गरीब नगर, घास बाजार, इंदिरा नगर, ये सब एरिया को जोड़ा जाए। खाली नौपाड़ी की बात नहीं है, सारे मोहल्ले की बात है ये। और प्रतिमा सावंत जैसे कारपोरेटर यहाँ पर अभी आई नहीं है, फिलहाल किसी ने ऐसा काम किया भी नहीं है। वो बाहर की है, बात अलग है, ये मसला अलग है, वो बाहर की है। यहाँ का कोई होगा तो सॉल्व करता है कि नहीं ये पता नहीं है। हाँ, ये अच्छी बात है कि यहीं का होना चाहिए, बाहर का कोई नहीं हो। हम उसको सपोर्ट करेंगे, मिलकर हम लोग सपोर्ट करेंगे। कौन खड़ा होगा, किसको हम तय करते हैं, वही हो। जी, आप लोगों के बीच में जब किसी तरीके की समस्या होती है तो आपके बीच में पहुंचती हैं वो? हाँ, पहुँचती है, जब फ़ोन करो आती हैं, लेकिन ये मसला खाली इधर का है। अब हमें यहाँ का चाहिए, बाहर का कोई नहीं चाहिए, बात ये है बस। जी बिल्कुल, यहाँ का नगर सेवक चाहिए जो इनके बीच में रहता है, जो इनकी समस्याओं को समझता है, जो उसे समझ के उसे सुलझा सके। ऐसे नगर सेवक की इस बार तलाश है। देखते हैं आने वाले दिन में क्या इस तरीके के नगर सेवक यहाँ पर बनेंगे। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। यहाँ पे गटर का प्रॉब्लम है, एक पानी का प्रॉब्लम है। पानी जिस दिन चाबी खराब गई थी उस दिन अक्का दिन हम लोग पानी यहाँ मिलाने हम हर जगह भाग रहे थे। 1 घंटा पानी छोड़ो, आधा घंटा पानी, मैं किसी ने हमारी सुनवाई नहीं की। क्या बोले, नहीं वहाँ पे जाएंगे, वहाँ मैम बोलेंगी तो पानी छोड़ेंगे। उसके बाद भाग रहे, इसके बाद किसका पानी है नहीं, ऐसा बिस्लरी से पानी ला लगे पी रहे थे। कितना पिएगा इंसान, कितना लाई करेगा? यही मेन प्रॉब्लम है, गटर और पानी। ये हमारी समस्या दूर करो। आवाज आपकी। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। इस समय हम बांद्रा के नौपाड़ा इलाके में खड़े हैं। यहाँ पर एक महिला हमारे साथ मौजूद है। वो अपनी समस्याओं को हमारे चैनल के माध्यम से यहाँ की नगर सेविका को बताना चाहती हैं कि किस किस वजह से उन्हें जो है यहाँ पर दिक्कत सहनी पड़ती है, क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पर, क्या क्या समस्याएं देखने मिल रही है। माता जी, गटर का प्रॉब्लम है, एक पानी का प्रॉब्लम है। पानी जिस दिन चाबी खराब गई थी उस दिन अक्का दिन हम लोग पानी यहाँ मिलाने हम हर जगह भाग रहे थे। 1 घंटा पानी छोड़ो, आधा घंटा पानी, मैं किसी ने हमारी सुनवाई नहीं की। क्या बोले, नहीं वहाँ पे जाएंगे, वहाँ मैम बोलेंगी तो पानी छोड़ेंगे। उसके बाद भाग रहे, इसके बाद किसका पानी है नहीं, ऐसा बिस्लरी से पानी ला लगे पी रहे थे। कितना पिएगा इंसान, कितना लाई करेगा? यही मेन प्रॉब्लम है, गटर और पानी। ये हमारी समस्या दूर करो। और ये बताइए, ये शख्स ने जो बताया कि यहाँ के वहाँ जाने को प्रॉब्लम है, कोई अगर बीमार भी है, सीरियस भी है, तो इतना हवा रोड घूम के जाना पड़ा। किसी का बीच में हार्ट अटैक आ जाता, कोई बीच में मर जाता, तो कौन जिम्मेदारी लेगा? नौपाड़े को इस पे रखे तो कोई सौदा नहीं है, सिर्फ नौपाड़ा बनाएगा इसको।
कोई किस पे नहीं है कि किसी की तकलीफ सुन सकता कोई। इसके पास भागो, इसके बाद वो बोलता मेरे पास नहीं है, वो बोलता मेरे पास नहीं है, तो किसके पास भागेगा लोग? किसके पास? औरतें किसके पास जाएगी? आदमी तो काम धंधे पर चले जाते हैं हमारे, तो आदमी मेन औरतों को तकलीफ उठाना पड़ता है घर में हर चीज़ की, पानी से लेके गटर से लेके। आज हमारे घर में पानी आता है, गटर का पानी हमारे घर में आता है। मैं बाइक आधा ले जाके दिखा सकती हूँ। मेरी माँ बूढ़ी है, आज भी गटर के पानी में रहती है, मगर गटर का कोई संशोधन नहीं कर रहा है। एक लाइन लेने के लिए उधर धड़ पड़ा है तो वो ना बोलता है, इधर लाइन लेने के लिए धड़ पड़ा है तो वो ना बोलता है, तो कौन करेगा हमारा? कौन हमारी सुनवाई लेगा? यहाँ पर हम कह सकते हैं कि बड़े तबके के लोग नहीं, एक छोटे से गरीब से लोग रहते हैं जो इकट्ठा होकर यहाँ पर रहते हैं, अपनी समस्याओं को जो है नगर सेविका तक पहुँचाना चाहते हैं। क्योंकि यहाँ पर जो उनका कहना है कि उनकी एक बुजुर्ग माता जी उनके साथ में रहती हैं, वो मजबूर हैं क्योंकि वहाँ पर उनके घर में गंदा पानी आता है, उस गंदे पानी में वो रहने के लिए काफ़ी मजबूर हैं। हम आपसे सर जानेंगे किस तरीके की समस्याएं जिस तरीके से बता रही हैं माता जी, तो क्या इस तरीके से नगर सेविका यहाँ पर काम कर रही हैं? काम कर रही है, लेकिन जैसा करना चाहिए वैसा नहीं हो रहा है काम। उसकी बहुत सारी वो है वजह है कि नहीं हो रहा है काम। और दूसरी ये बात है कि प्रतिमा सावंत ने काम करी है, डेंगू के ऊपर भी करी है, पानी के लिए भी कोशिश करी है, गटरों के लिए भी की है, लेकिन क्या है कुछ ना कुछ आड़ आ जाती है बीच में, काम है ना रुक जाता है। यही के अगर हम कह सकते हैं कि अगर सरकार उनकी है, सत्ता उनके हाथ में है, तो किस तरीके से वो जो काम नहीं कर सकते, तो फिर एक नगर सेविका होने का क्या मतलब है? जो समस्या है जो लोगों की अगर वो सुलझा नहीं सकते तो फिर क्या? ये हमारा मोहल्ला है, मोहल्ले में से 4 दूसरे आ गए, उनने ना रोक दिए काम। अभी आपस में झगड़ा कर नहीं सकते, क्या बोलेंगे किसको? वो काम है ना रुक गया, वो जो फंड आया था वो ऐसे ही चले गया, कुछ भी ये नहीं हुआ। तो इसी ने काम उसने करी है, ऐसा नहीं कि नहीं करी है, लेकिन जैसा काम होना चाहिए वैसा नहीं हुआ है। गटरों का अगली बार इसी तरीके की नगर सेविकाएं या जो लोगों के लिए काम करती हैं वैसा कोई आए यहाँ पर चुनकर? नहीं, जो भी आवे, हमारा एक ही काम है कि काम करो, उससे कोई मतलब नहीं। कोई भी आवे, प्रतिमा सावंत रहे या कोई भी रहे, काम होना चाहिए, काम होना चाहिए। सबसे बड़ा मसला हमारा पानी का है। सुबह में जब हम लोग नल खोलते हैं ना, तो मैडम 10 मिनट तक है ना गंदा पानी आता है, पानी के अंदर बास आती है, वो पानी जाने देना पड़ता है, फिर है ना उसमें लगाना पड़ता है टांकी में। इतनी तकलीफ। जिस तरीके से इन्होंने बताया कि घर में जो नलों से पानी आता है वो इतना गंदा होता है कि उसे पीने के बजाय उसे फेंक देना ज़्यादा जो है महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि वो इतना गंदा होता है, उसमें इतनी गंदगी भरी जो स्मेल आती है, उससे लोग काफ़ी परेशान होते हैं। कई घंटों तक उन्हें इस तरीके के गंदे पानी को झेलना पड़ता है। सर आपसे जानेंगे क्या क्या समस्या है, जिस तरीके से बता रहे हैं तो वैसे सॉल्व करती है यहाँ की नगर सेविका? जरूर क्यों नहीं करती है, हर समस्या सॉल्व करती है। बाकी 4 आदमी ऐसे खड़े होते कि भाई यहाँ नहीं खोदने का, यहाँ खोदेंगे तो कुछ टूटेगा तो वो भर के देने का, यहाँ मेरे घर के पास खड्डा नहीं करने का, ना चैम्बर डालने का, नहीं डालने का, बंद करो बोले, तो फिर कहाँ से काम करेंगे बताओ? मैं खुद काम करने में खड़ा हुआ था, मेरे साथ ये इमरान है, हम लोग मिलके काम करें। हमने पूरे रास्ते बनाए, पूरे ड्रेनेज की लाइन बनाए, यहाँ से लेके वो पीछे तो नूर मस्जिद तक हम लोग ने ड्रेनेज की लाइन बना के दी है, पूरे रास्ते दोनों बाजू के बना के लिए। हर काम बराबर नगर सेविका ने करी। रात को 2 बजे भी फ़ोन करके हॉस्पिटल भेजी है हमारे को, क्या भाई पेशेंट है तुम जाओ वहाँ पे। जिस तरीके से यहाँ पे ये भी चीज़ एक समस्या है कि यहाँ पर सड़क सही से नहीं है या लोगों के पास ब्रिज नहीं है, कि जिस तरीके से अगर कोई बीमार हो जाता है तो इस सारी चीज़ों को अगर वो चाहती हैं तो लोगों के जो मन की बात है वो आगे तक पहुँचा सकती थी। तो क्या ऐसा कुछ किया है उन्होंने? ऐसा तो कुछ हुआ नहीं अभी तक, बाकी रास्ते तो सही है। मैडम उसका ऐसा है कि अभी प्रॉब्लम ये है कि दोनों बाजू से रेलवे है, अगर उसको ब्रिज के लिए कुछ करना पड़े तो रेलवे से मिलना पड़ेगा, और वो ऊपर तक गया है मामला। अगर ब्रिज बन जाता है तो शायद यहाँ की समस्या ही खत्म हो जाएगी। नहीं, जिस तरीके से कहा जाता है कि एक छोटी सी कड़ी से स्टार्ट की जाती है तो वो कड़ी वो बन सकती है, क्या उन्होंने इस तरीके से किया है शुरुआत? कोशिश तो की है उन्होंने, कोशिश की है, लेकिन वो कोशिश है ना यहीं तक की है, ऊपर से बिल्कुल। और भी लोग हैं हमसे बने हुए हैं, क्या कहना चाहते हैं? हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम था जब बांद्रा स्टेशन का पब्लिक इतने पानी में जाती थी, सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो उन्होंने वो दूर किया। आज तो हमारे बचपन से देखते आ रहे हैं कि इतने पानी में पब्लिक जाती थी, सबसे बड़ा प्रॉब्लम उन्होंने हल किया है। उससे बड़ा कोई मसला नहीं था नौपाड़े में, ना बहराम की पब्लिक को, वो सब उसने इतना बड़ा मसला हल कर दिया। आदिल जी आपसे जानेंगे, जिस तरीके से ये लोग बता रहे हैं कि वो लगातार लोगों के बीच में आ रही हैं और समस्याओं को जो है सुलझाने की कोशिश कर रही हैं, क्या वाकई में इस तरीके की चीज़ें हुई हैं? देखिए, कोशिश जब कामयाब होती है, जब कुछ रिजल्ट दिखता है, कोशिश हो सकता है उन्होंने करी हो कोशिश, उसमें मैं नकार नहीं रहा हूँ, मगर कुछ रिजल्ट लाने में वो नाकाम रही है, ये सब लोग मेरे साथ अग्री करेंगे यहाँ पर। क्योंकि अगर कुछ डेवलपमेंट होता, कुछ चेंज होता, तो यहाँ की सड़कों पे, यहाँ के पानी के जो सप्लाई है, वाटर सप्लाई का प्रेशर है, उस पर फ़र्क दिखता। मगर यहाँ जितने घर है सबके यहाँ पे मोटर से पानी आ रहा है,
वो जो बीएमसी डिपार्टमेंट वहाँ पे लो प्रेशर से पानी छोड़ रहा है, वो चीज़ों को भी इन्होंने सॉल्व करने के लिए नाकाम रही है। तो ओवरऑल देखा जाए तो इनका जो टेन्योर था 5 साल का, उसमें नौपाड़ा में कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। और वार्ड 96 में अभी बहराम भी आ गया है, तो बहराम की जो नगर सेविका है वो भी कांग्रेस से है। उन्होंने भी वहाँ पे कुछ भी डेवलपमेंट नहीं करा, कुछ चेंज नहीं करा, बल्कि चीज़ें ख़राब होती गई है। जैसे आपने रिसेंटली देखा कि बहरामपाड़ा में कितने बच्चे भी मर गए वो स्ट्रक्चर गिरने से। तो हर तरीके से मुझे लगता है कि कांग्रेस नाकाम रही है और इस बार जनता होशियार हो जाएगी। और इस बार जनता मुझे लगता है कि अभी कांग्रेस को मौका नहीं देगी। नई पार्टीज आ रही है, कोई लोग इंडिपेंडेंट भी खड़े हो गए, अच्छे अच्छे लोग हैं जो इंडिपेंडेंट खड़े होने का सोच रहे। कोई दूसरी पार्टीज को भी लोग यहाँ के मौका देंगे, नौपाड़ा बहराम के, और विकास लाएंगे। लोगों को यहाँ पर किसी भी पार्टी से या कोई भी आए उससे उन्हें लेना देना नहीं है, लेकिन जो यहाँ पर डेवलपमेंट करेगा, जो इनकी समस्याओं को सुलझाएगा, लोग ऐसा नगर सेवक चाहते हैं। रुकते एक छोटे से ब्रेक के लिए। सबसे ज़्यादा समस्या तो पानी और गटर का मसला है मैडम। और जो कॉर्पोरेटर मैडम है उन्होंने जो काम किया, जिस तरीके से भाई लोग बता रहे हैं, वो काम उस तरीके से नहीं हुआ है। जिस जगह नारियल फूटता है, लेकिन यहाँ पे कहा जा रहा है कि नारियल तो फूटा है, लेकिन 100% काम भी हुआ और वो आती भी है हर बार। नहीं हुआ मैडम, ये झूठी बात है। हमारे पास सारी तस्वीरें मौजूद है। जिस जगह नारियल फूटा है उस जगह पे काम नहीं हुआ है। आवाज आपकी। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। लगातार लोग हमारे साथ बने हुए हैं, अपनी समस्याओं को यहाँ पर हमारे चैनल के माध्यम से अपनी नगर सेविका तक पहुँचाना चाहते हैं। हमने उनसे भी समय लिया था, लेकिन वो अब तक यहाँ पर पहुँची नहीं है। आपसे जानेंगे चाचा, कितने साल से यहाँ पर रह रहे हो, क्या क्या समस्याएं हैं? बचपना निकल गया यहाँ पे, मैं बुढ़ापे में आ गया। जब भी पानी पीने का जब खोलेंगे तो गटर का पानी आता है। अब पानी पिए कैसा, बीमारी ले हुए हम लोग। तो इनका काम है ना, जो भी नगर सेवक आवे, चाहे शिवसेना का आवे, चाहे कांग्रेस का आवे, चाहे बीजेपी का आवे, कोई भी पार्टी का आवे, हमको साफ तो पानी देना चाहिए ना। फिर ये तो कुछ भी नहीं, खाली इधर बना दी उधर बना दी, काम किधर हुआ? बराबर काम हुआ क्या? लेकिन यहाँ पर कुछ लोग हैं जो कह रहे हैं कि लगातार लोगों के बीच में आ रही हैं, उनकी समस्याओं को सुलझाने की कोशिश कर रही हैं। कुछ भी काम नहीं हुआ, खाली गली गली बनाए, रोड साइड पे क्या बनाए बताओ ना। बिल्कुल सर, आज इस तरीके से कहा जा रहा है कि यहाँ पर डेवलपमेंट किया जा रहा है उनकी तरफ से, लेकिन अब तक कुछ तरह से दिखाई नहीं दे रहा है। देखिए, अपोज करने वाले हमेशा रहे हैं, हमेशा रहेंगे। सच्चाई ये है कि जिस तरीके से प्रीतमा सावंत ने काम यहाँ पे किया है, आज तक किसी कारपोरेटर ने नहीं किया। अब रही पानी की बात, तो लोग सिर्फ पानी के लिए चिल्लाते हैं, बोलते हैं पानी नहीं आ रहा है। मैंने नौपाड़ा पीपल्स वेलफेयर कमेटी के माध्यम से, हमारे दोस्त लियाकत शेख ने केजीएन कमेटी के माध्यम से, बीएमसी से हमारी कारपोरेटर का हमने काफ़ी फाइट करी है। मामला सिर्फ एनओसी का है, रेलवे एनओसी नहीं दे रही है, इसलिए नया पाइपलाइन आने को तैयार नहीं है। जब हम लोगों ने रेलवे में फॉलोअप किया 6 साल, हमारी लियाकत भाई ने भूख हड़ताली करी, सब कुछ करा, जब जाके रेलवे ने जो है कोटेशन दिया 41 लाख बीएमसी को पे करना है रेलवे को एज ए लीव चार्जेस। जब तक वो पे नहीं होता है तो नई लाइन ट्रैक के नीचे से नौपाड़े में नहीं आ सकती। ये पॉसिबल बिल्कुल नहीं है, और ये बात तकरीबन नौपाड़ा और घासबार के 90% लोगों को ये बात मालूम है। सच्चाई ये है। अब रही पानी की दूसरी समस्या, तो सिर्फ नौपाड़ा के अंदर एक 60 साल 70 साल पुरानी एक 9 इंच की लाइन है जो कि गुलजार गली से गुजरती है। उसका प्रेशर इतना लो है कि पूरे नौपाड़ा में आ ही नहीं सकता, पूरे घासबार में सप्लाई हो नहीं सकता। अब जगह जगह नालों में पुराने पाइप हैं, उसकी वजह से लीकेज की वजह से गंदा पानी आता है। रही कारपोरेटर के काम की बात, उन्होंने हर वक्त जब भी कॉल किया गया हमेशा ही मौजूद रही, उन्होंने काम बिल्कुल 100% किया है। जिस तरीके से कह रहे हैं कि 100% काम हुआ है, क्या कहना चाहते हैं सर? काम हुआ कैसे, कहाँ से कैसे काम हुआ? जो गली गली का हुआ, मेन रोड का तो जरा भी नहीं हुआ। कहाँ बना? अरे मेरे भाई, मैं मेन रोड पे कोई काम नहीं हुआ ना। ड्रेनेज लाइन का काम हुआ है, ड्रेनेज लाइन का अंदर अंदर जोड़ा चुटपुट काम किए बस। जिसको मिला वो जो साथ में चला उसके साथ हुआ काम। जो काम करना चाहते थे वो काम हुआ नहीं पूरा। जिस तरीके से और लोग भी हैं, हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे। क्या कहना चाहते हैं सर, किस तरीके से काम हुआ है यहाँ पर? नहीं मैडम, काम तो हुआ है। क्या है, अभी पूरा नहीं हुआ है, थोड़ा काम हुआ है। जितना होना चाहिए था उतना काम हुआ है, जितना होना चाहिए था उतना नहीं हुआ है, थोड़ा काम हुआ है। और उसमें की वजह ये है कि लोगों ने क्या किया, अभी वो काम करने आए ना तो 4 लोग आगे खड़े हो गए, बोले नहीं यहाँ नहीं खोदने का। हालांकि उनका कोई मतलब नहीं है, लेकिन बोले यहाँ नहीं खोदना है, वो चली गई।
गटर वाले आए, उनको कुछ है ना वो कर दिए, वो भी बेचारे चले गए। सबसे बड़ा जो मसला है ना इधर मैडम, पानी का है। पानी की इतनी बड़ी तकलीफ है, जिसमें मैं बताया ना कि गंदगी आती है, बास आती है, और एक भी है, हमसे जानेंगे क्या कहना चाहते हैं। जैसे कि हमारे सैयद अख्तर साहब ने कहा है कि उन्होंने काम करने की शुरुआत की मगर लोगों ने रोका। इनकी बात सच है, लोगों ने रोका, लेकिन इसलिए रोका क्योंकि वो इलीगल काम करने जा रहे थे। वो जो इन्होंने अभी हमारे कदीर साहब ने कहा है कि 9 इंच की जो 70 साल पुरानी लाइन है गुलजार गली में, उस गुलजार गली की लाइन को राहत गली में वो डिवाइड कनेक्ट करना चाह रहे थे। ऑलरेडी वहाँ प्रेशर कम है, वहाँ का पानी यहाँ डिवाइड हो जाता। दिस इज़ रॉन्ग। उसके बाद उन्होंने यहाँ एक नई लाइन ढूंढने की कोशिश करी, यहाँ उन्होंने खोदा लेकिन वहाँ कोई लाइन नहीं मिली, ये भी गलत। उसके बाद उन्होंने एक 12 इंच की नई लाइन हमारे 9 इंच की लाइन में जोड़ के पानी का प्रेशर इतना ज़्यादा आने का वादा किया था कि हम लोगों का नल टूट के गिर जाएगा, लेकिन ऐसा भी कुछ हुआ नहीं। अभी उसमें से हवा निकलती है, नल तो टूटा नहीं। उसके बाद जो नई लाइन आनी थी एनओसी के लिए, इस कमेटी ने 6 साल भागा, लियाकत साहब ने भागा, दुआ एनजीओ ने भी मेहनत करी, रेलवे ने एक्सेप्ट किया कि भाई आप हमारा ड्यू भरो, उसके बाद हम आपको एनओसी देते हैं। उस वक्त यहाँ की एमपी कांग्रेस की थी प्रिया दत्त मैडम, अगर वो पावर लगाती, सोर्स लगाती, क्योंकि उस टाइम एक नई कमेटी बनी थी राहुल गांधी साहब के बाद, जो कि 5 लोगों की थी। राहुल गांधी साहब के साथ प्रिया दत्त मैडम भी थी। इतनी बड़ी पोस्ट पे होने के बाद अगर वो हमको रेलवे से एनओसी ला के नहीं दिला सकी तो ये कांग्रेस का 5 साल तक अगर सत्ता में रहने के बाद पे भी अगर काम नहीं हो तो ये केवल लोगों को कहते हैं ना सुलझाने के बदला उलझाने की चीजें हैं। आप क्या कहना चाहते हैं? हाँ मैडम, पहले तो आप लोग का धन्यवाद करता हूँ कि आप लोग नौपाड़ा में आए और हमारी आवाज़ उन तक पहुँचाए। ये कारपोरेटर से और ये आवाज़ आगे तक जाएंगी तो अच्छा रहेगा, क्योंकि अभी हमारे इधर की जो एमपी है वो पूनम महाजन है, वो एक बार भी विजिट नहीं करी हमारे इधर। कुछ काम होते हैं वो उनके होते हैं, कुछ काम एमएलए के होते हैं, कुछ काम कारपोरेटर के होते हैं। तो हम सब ब्लेम कारपोरेटर को नहीं दे सकते कि उसके आगे भी है ना काम, ठीक है ना मैडम। और हाँ मैडम, जो कारपोरेटर ना 1 साल का नहीं होता, 5 साल का होता है। मैं भी कारपोरेटर बन जाऊँगा तो आखिर के 6 महीने में पूरा काम करा दूंगा, और बाकी के जो 4.5 साल जो होते हैं वो क्या किया मैंने। अगर वो चाहते तो सब लाइन आ जाती, गटर की पूरी पाइपलाइन सही हो जाती, ना कोई बीमार पड़ता और ना बीमारी होती। इस वक्त लोग नौपाड़ा के लोग जो ज़्यादातर प्रॉब्लम में है, एक तो पानी जाने के और एक पानी आने के। जैसा ये भाई लोगों ने बोला कि बोले वो 40 लाख रुपए का बताते कि पास हो चुका था, मतलब किस केस में। बिल्कुल सर, जिस तरीके से अगर कहा जाए एक तरह से आप पेशे से डॉक्टर हैं, तो सबसे पहले यहाँ पर देखा गया है कि काफ़ी डेंगू के जो मरीज हैं वो काफ़ी पाए गए हैं, तो सबसे बड़ी वजह क्या मानते हैं उसके लिए? वजह तो मतलब गंदगी है ना, और गंदा पानी का आना है। अभी कितने व्हाट्सएप पे हमारे मिस्टर शकील ट्यूटोरियल ने उन्होंने भी सर्वे किया था, तो उन्होंने पानी बताया था, बाकायदा उन्होंने बॉटल में बताया कि पूरा गंदा पानी है। और लियाकत भाई ने भी बताया था, बहुत सारे जो बेचारे समाज सेवक है, हमारे नौपाड़ा के शुभ चिंतक है, तो वो लोग ये काम में लगे हुए। लेकिन कहाँ तक लगे रहेंगे मैडम, एक हम लोग की लिमिट है। वो मैडम अगर ये चीज़ आगे पहुंचाती है, अगर ये चीज़ पहुंचाती है तो हमारा फ़ायदा होगा, नहीं तो फिर आने वाले वक्त में तो हम ये चाहते हैं कि कोई हमारे एरिया का, क्योंकि इस वक्त वार्ड जो है ना बहुत बढ़ा दिया गया है। अपने एरिया का लोग अब चाहते हैं कि उनके बीच का नगर सेवक चुन के आए और वो उनके लिए काम करे। क्या कहना चाहते हैं, किस तरीके की समस्याएं हैं? सबसे ज़्यादा समस्या तो पानी और गटर का मसला है मैडम, और जो कॉर्पोरेटर मैडम है उन्होंने जो काम किया, जिस तरीके से भाई लोग बता रहे हैं, वो काम उस तरीके से नहीं हुआ है। जिस जगह नारियल फूटता है, लेकिन यहाँ पे कहा जा रहा है कि नारियल तो फूटा है लेकिन 100% काम भी हुआ और वो आती भी है हर बार। नहीं हुआ मैडम, ये झूठी बात है। हमारे पास सारी तस्वीरें मौजूद है। जिस जगह नारियल फूटा है उस जगह पे काम नहीं हुआ है, उसके अपोजिट साइड पे काम हुआ है, उसके अपोजिट साइड पे काम हुआ है। और जो है बताया गया, झूठ बोल रहे हो लोग, झूठ बोल रहे हैं मैडम, वो बातें झूठी है। काम किया गया, ये एरिया के लिए तकरीबन 45 लाख रुपए का फंड पास हुआ है। आप ये रोड देख के बताइए, 45 लाख रुपए खर्चा हुआ है रोड के ऊपर। जी बिल्कुल, कैमरामैन से एक बार अनुरोध करेंगे कि 45 लाख रुपया इस तरीके से यहाँ पे पास हुआ है। यहाँ के लोगों का कहना है, एक बार आप ये सड़क दिखाइएगा यहाँ पे कि वाकई में क्या ये 45 लाख रुपए का जो सड़क बनाया गया है, ये क्या वाकई में इस तरीके से सड़क बनी हुई है? जी बिल्कुल, यहाँ पर देख सकते हैं आप कि किस तरीके से जगह जगह पर यहाँ पर गड्ढे पड़े हुए हैं। लोग जो है यहाँ से इस गंदे पानी से आने के लिए मजबूर हैं। तो हम आपसे भी ये अनुरोध करेंगे कि आप ये देख के बता सकते हैं क्या 45 लाख रुपया इस तरीके से यहाँ पर खर्च हुआ है? जी बिल्कुल आदिल जी, जिस तरीके से यहाँ पर हम देख रहे हैं कि 45 लाख रुपए इस सड़क के लिए पास हुआ था, क्या वाकई में इस तरीके से काम किया गया यहाँ पे? काम कुछ नहीं हुआ है और इसका असर अभी आने वाले इलेक्शन के अंदर दिखेगा। लोग कांग्रेस को बिल्कुल वोट नहीं देंगे। अच्छे लोग इंडिपेंडेंट खड़े हो या कोई पार्टी से खड़े हो, उनको यहाँ पे स्थानिक रहवासी को ही यहाँ पे टिकट मिलना चाहिए और उनको ही लोग वोट देंगे। कांग्रेस टोटल फ्लॉप हो गई है।
ना उनकी एमपी कुछ काम कर पाई और ना ही कोई ऑपरेटर ने कुछ डेवलपमेंट करा है अभी तक। बिल्कुल, जिस तरीके से कहा जाता है कड़ी के साथ दूसरी कड़ी से तीसरी कड़ी जो है कड़ी जुड़ती जाती है। जिस तरीके से एमई फिर एमएलए, जैसे एमपी होता है फिर एमएलए होता है फिर नगर सेवक होता है, ऐसे करके वो सारे लोगों की भलाई के लिए काम करते हैं। लेकिन अब तक यहाँ के लोगों का कहना है कि ना तो एमपी, ना तो एमएलए, ना तो नगर सेवक सही समय पर यहाँ पर आते हैं और ना ही लोगों के लिए काम करते हैं। क्या कहना चाहेंगे सर? आप लोग जिस तरीके से कह रहे हैं कि काम हुआ है लेकिन लोग यहाँ पे उनके काम से खुश नहीं है। मैडम क्या है, अपोजिट पार्टी तो ऐसा ना बोलेंगे कि काम नहीं हुआ है, लेकिन अभी एनपी बीजेपी का एमएलए शिवसेना का एक बार भी इधर आए क्या? इन लोगों को पूछो कभी आए वो इधर? हाँ, कॉर्पोरेटर तो आती है, एमएलए आया क्या है? वो एनपी आई क्या? कभी नहीं आती है। ये क्या है? सियासत है। ये क्या सियासत है? ये लोग अपोजिट पार्टी वाले ऐसी बात करेंगे। बिल्कुल अपोजिट पार्टी, आरोप और प्रति आरोप का जो दौर है वो लगातार बना हुआ है। लेकिन हमारे साथ एक बुजुर्ग जी भी मौजूद है। बुजुर्ग, हम उनसे पूछेंगे कि किस तरीके से कितना साल उन्होंने इस बांद्रा नागपाड़ा में गुजारा है और क्या क्या समस्याएं उन्होंने अब तक देखा है। क्या नगर सेवक हो या एमएलए हो या एमपी हो, वो यहाँ पर पहुंचे हैं। सर आपसे जानेंगे क्या लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं आप लोगों के लिए? हमारे जो तबेले की गली है, मैं इन लोगों के पास गया, वहाँ पर बताया कि मैं हमारे तबेले की गली नहीं बनी, इस तरफ का सब बना है लेकिन हम लोग के तबेले की गली बिल्कुल नहीं बनी और गटरें वहाँ पर जाम हो जाती है। वो टाँकी को साफ कराना चाहिए, वो मट्टी निकालना चाहिए, भर जाती है हर 2 दिन के बाद में, वहाँ पर भर जाती है, हर 2 दिन के बाद में भर जाती है। मैं उधर ऑफिस में भी गया लेकिन अभी तक हमारे गली के अंदर साफ़ सफाई नहीं हुई है। और वहाँ पर वो जो गटरे है, अच्छा पानी, नल का पानी भी है जो ये बहुत गंदा आता है। क्या इससे बीमारी ज़्यादा फैल रही है? जी बिल्कुल, अब बीमारियां जो है सबसे पहले जो है गंदगी की वजह से फैलती है। यहाँ पर संख्या भी बहुत ज़्यादा है, जो छोटी छोटी गलियां हैं वहाँ पर कई लोग रहते हैं, कई दरवाजे जो है एक दूसरे के आमने सामने खुलता है। पानी जो है उनके घरों के बाहर से बहता है, गंदा पानी, उसमें से बच्चों को जो है स्कूल के लिए निकलना पड़ता है। आपसे जानेंगे जिस तरीके की यहाँ पर बातें की जा रही हैं कि काम हुआ है, तो क्या आपने यहाँ पर काम देखा है उनका? सबसे पहले तो मैं आपको थैंक्स बोलूँगा जो आपने ये मुहिम छेड़े एरिया में आके। 0% काम है मेरे नज़र में। इलेक्शन 5 साल का पीरियड होता है, 2.5 साल तक हमारी कॉर्पोरेटर किधर थे? फर्स्ट इलेक्शन हुआ एमएलए का, तभी भी हमारी कॉर्पोरेटर हमारे एरिया में नहीं आई। सेकंड इलेक्शन हुआ एमएलए का, तभी भी हमारी कॉर्पोरेटर हमारे एरिया में नहीं आई। 2.5 साल तक वो थी कहाँ? वो 2.5 साल के बाद तब आई, तब एक पार्टी महाराष्ट्र के अंदर वजूद में आई जो मुसलमानों के हक के लिए, दलितों के हक के लिए आवाज़ उठाई। तो उससे पहले ये चाहते थे कि मुसलमान और जो दलित है वो कांग्रेस के बाप की जागीर दे, मतलब वो जैसा चाहेंगे वो हम मुसलमान कौम को, दलित कौम को जैसा चाहे वैसा घुमा सकते। 2.5 साल से वो आई नहीं है। और आपने जो बताया है यहाँ पर जो ड्रेनेज लाइन का है, ये पिछले 30 साल से, मैं बचपन से बड़ा हो गया, एक ही मुद्दा है हर लीडर के पास और हर मोहल्ले के पास कि नौपाड़े में पानी का और गटर का मसला है। ये 30 साल में आज तक कोई सॉल्व क्यों नहीं करा? हमारे को ये जो बेसिक मुद्दा है वो हटा के एक नगर सेवक का काम होता है कि हमारे मोहल्ले के अंदर आज एक डॉक्टर्स हो के, मुझे एक बहुत बड़ी शर्म की बात है कि एक डॉक्टर्स हो के उसने कभी आज तक एक कैंप नहीं लगाया कि हमारे मोहल्ले में कितने डेंगू के पेशेंट्स अभी तक आए हैं। इस तरीके से कहा जा रहा है कि बीएमसी की ओर से हर जो नगर सेवक हो या वहाँ पे कार्य करने वाले लोग हैं उनको ये जो है लीडर पास किया गया था, एक ऑर्डर पास किया गया था कि वो हर एक गली में जाएंगे और जो दवे का छिड़काव करेंगे जिससे मलेरिया हो, डेंगू हो या चिकनगुनिया जैसी बीमारियां हैं उससे लोगों को राहत मिले। लेकिन यहाँ के लोगों का कहना है कि नगर सेविका ना तो यहाँ पर आई हैं, ना किसी तरीके का काम हुआ है। वहाँ पे उनके तरफ से बात करने के लिए लोग भी आए थे लेकिन नगर सेविका हमारे चैनल के द्वारा अब तक अपनी बात यहाँ के लोगों तक पहुँचाने के लिए नहीं पहुँची हैं। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर और किसी और मोहल्ले से मिलेंगे लोगों की समस्याओं के साथ। आज के लिए बस इतना ही, मुझे और मेरी टीम को दे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।